वाला है। और बढ़िया, कैसे हैं आप सब? आज हम रिएक्शन शूट करने जा रहे थे। कल रात को मेरे और मेरे दोस्त का एक्शन गया। हम लोगों ने सोचा था मैंने सोचा आज शूट कर लेते हैं। वहाँ चले गए, वो उनकी गाड़ी पे आ रहे हैं, क्या कर सकते हैं। तो बताइए, चाचा की धूम देखी क्या टर्न लिया चाचा ने। इसलिए कॉलोनी से नहीं लिया है, जल्दी पहुंच जाते हैं यार। तो जल्दी जाके मैं भी करूँगा क्या। देख के भी चल रहा आंटी जी, घटना बीच में आगे खड़ा कर दिया। तो शायद इसी का ही आएगा। इसका नाइट में व्यू लेंगे, नाइट में लाइटिंग होती बहुत अच्छा लगता है। तो रात को उसको बड़ा शूट करेंगे, हम लोग करेंगे ना, करेंगे। इतना प्यारा दिखता है जब ये रात को लाइटिंग वाइटिंग डॉलर चलते हैं। ग्रीन सिग्नल मिल गया। भैया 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 जाओ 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 जाओ। मेरे को लेट उठता है।